छोटे छोटे घरों में छोटी मोटी बड़ी सी घटनाएं होती रहती है, सो वर्क विथ प्रिकॉशन। तो हाथ में भी लग गया। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये मेरी करी है। कितना टेस्टी लग रहा है। माय गॉड, मेरे मुंह में से पानी आ रहा है। एंड डोंट लाई यू गाइस, मुझे पता है आप में से बहुत लोग ऐसे होंगे जिसके मुंह में पानी आ रहा होगा। तो मुझे ग्रेवी में डालेंगे नमक, आल्सो कॉल्ड सुगम इन कोरियन। अबे मैंने अपना हाथ डाल लिया, गलती से ऑन कढ़ाई और टच हो गया। एंड इट हर्ट्स। ये क्या बना है? अच्छा, फिर अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसे ढककर पकाना होता है, बट मैं नहीं पाऊँगी, मेरी मर्जी, मेरी सब्जी। चल पका ही देती हूँ मैं। तो मुझे लगता है पहले से ही 3 चल किसी पकाने की ज़रूरत नहीं है। यार अब कलर अच्छा बन गया है, मानना पड़ेगा, बोलना पड़ेगा। वो क्या है कि उसमें कश्मीरी लाल मिर्च डालते हैं, मेरे पास नहीं है तो फिर मैंने अपना नॉर्मल डाल दिया। सिंपल बात, इसलिए शायद इसमें कलर अच्छी तरह से नहीं आया। तो ऐसे ही इसे हम पकाएंगे और उसके बाद इसमें डाल देंगे पनीर। ये ब्लैक जो हमने स्टार्टिंग में डाला था, मुझे उस पत्ते का नाम पता है। मुझे पता है काफ़ी लोग मुझे गवार बोल रहे होंगे, पर उसे तेज पत्ता कहते हैं। वो चल गया। देखते हैं क्या होता है इस पनीर के भविष्य इस कढ़ाई के हाथों में है। और हम इसको कुछ देर तक बनने देंगे। इसमें जीरा बहुत ज़्यादा डाल दिया और मैं इसे डाल खाऊंगी उसके लिए।